see the purification of the colloidal solutions, and there are the point is that why these colloidal solutions are we are purifying them, because these colloidal solution contains lot of impurities. In maximum of the process you have seen, you have using electrolytes. So there are lot of impurities of electrolytes are present in your colloidal solutions. You are using stabilizers. You know that electrolytes you are using as a stabilizing agents. So your salts contains a bit of these electrolytes. Small concentration of these electrolytes will be present in your colloidal solution. So that should be removed. So these impurities should be removed, and for that we are taking three important process. Tino important hai. Reasoning bhi aati hai. Direct question is also asked. First is dialysis, second is ultra filtration, and third is ultra centrifugation. So we'll talk one by one. We'll first of all talk about dialysis. Dialysis basically hota kya hai ki isme you are using the impure salt, or aap impure salt lete ho koi bhi. And this impure soil is being purified by the help of the this contains impurities, you know, and this impurities is being removed by the process of diffusion, and by using a semi permeable membranes or suitable membranes aap use kar sakte ho koi bhi uske through, you know, iski impurities remove hoti hai. Lekin the point is that impurities of the basically isme kya hai ki aapke andar is soil ke andar electrolyte hai. Electrolyte is are what? Electrolytes basically they will act as a this thing crystalloids. ठीक है, तो आपके पास जो colloidal solution है उस colloidal solution के अंदर electrolytes हैं, और electrolytes क्या हैं? Crystalloids हैं. तो crystalloid particles को you want to remove it, and already this colloidal solution जो भी ज़्यादातर बने होते हैं वो water वगैरह में बने होते हैं, और ज़्यादातर ये भी electrolytes उसमें बहुत easily water soluble हो जाते हैं. तो these crystalloids जो होते हैं these are basically they are themselves forming a true solution. तो आप क्या कर रहे हो, true solutions के जो crystalloids हैं उनको remove कर रहे हो अपने colloidal solution से, जो कि आपका basically impure by किसके through, by means of membranes, right? You are using a membranes, कोई भी suitable membranes use कर सकते हो, cellophane ले सकते हो membranes, और parchment paper use कर सकते हो. तो आप दोनों कोई भी membranes use कर सकते हो, it's your choice what you are using. ठीक है, तो ये आपकी एज अ मेम्ब्रेन्स से इसके थ्रू ही आप रिमूव करोगे. नाउ आई एम शोइंग यू योर वन थिंग, जैसे जो एक्चुअली जो एपरेटर्स हम यूज़ करते हैं इस कोलोइडल सॉल्यूशंस को प्यूरीफाई करने के लिए, प्रोसेस का नाम तो डायलिसिस है. ठीक है, दिस यू आर सीइंग इन योर यू आर लिसनिंग इट इन योर डे टू डे लाइफ ऑल्सो. जो किडनी की डायलिसिस एप्लीकेशन इसी पे बेस्ड है. ठीक है, अब पॉइंट इज दैट कि द एपरेटर विच इज़ वी आर यूजिंग, प्रोसेस तो डायलिसिस हो गई. ठीक है, बट द ऐपरेटर दैट इज, ये मैंने इतनी ईजिली बता दी ऐसे थोड़ी होगा, इसके लिए यू नीड एन ऐपरेटर. सो दैट ऐपरेटर्स दैट इज बीन यूज इज नोन एज डायलिसर. दिस इज द ऐपरेटर विच यू आर यूजिंग, राइट? नाउ लेट्स सी टू इट. नाउ द पॉइंट इज दैट कि दिस डायलिसर जो आप यूज़ करते हो, दिस इज कंटेनिंग अ बैग. कोई भी मेम्ब्रेन्स आप यूज़ कर लो या दिया रखा है, आप अपनी चॉइस का इसका एक बैग बना लो. इसके अंदर जो इम्प्योर सॉल है उसे डाल दो, जो आपका कोलाइडल सॉल्यूशन दैट इज कंटेनिंग द इम्प्योरिटीज ऑफ इलेक्ट्रोलाइट और द जो आपके क्रिस्टलाइट पार्टिकल्स के अंदर मौजूद हैं. सपोज करो हमने ड्रॉ कर देते हैं क्रिस्टलाइट पार्टिकल्स, इसको आपने एक बैग में रख दिया. नाउ यू आर कीपिंग इट इन अ कंटेनर दैट इज़ फिल्ड विद द वाटर. इट हैज़ टू ओपनिंग्स, एक आउटलेट के लिए है और एक इनलेट के लिए. इनलेट है या आउटलेट है, तो आप कंटिन्यूएशन में पानी यहाँ से डालते रहेंगे और गंदा पानी यहाँ से बाहर निकालते रहेंगे. अब व्हाट इज़ हैपनिंग, दिस पर्टिकुलर क्रिस्टलॉइड पार्टिकल्स, तुम्हें मालूम है क्रिस्टलॉइड पार्टिकल्स जो होते हैं वो कोई भी मेम्ब्रेन से पास ऑन हो जाते हैं, है ना? और आपने वाटर भी रखा हुआ है, तो आप बेसिकली क्या करोगे, जब इस मेम्ब्रेन पे रखोगे और जो कोलाइडल पार्टिकल उनका साइज़ बड़ा है वो अंदर ही रहेंगे. तो इसके जो ये क्रिस्टलॉइड पार्टिकल्स हैं दे मूव आउट थ्रू दिस मेम्ब्रेन, ये बाहर निकल आते हैं. ठीक है, और अंदर इस बैग में आपका कोलाइडल सॉल्यूशन रहता है, और जो इम्प्योरिटी जो होगी वो वाटर के थ्रू, आप यहाँ से पानी डाल रहे हो, यहाँ से निकाल रहे हो हाई प्रेशर के थ्रू, तो ये यहाँ से बाहर निकल जाएंगी, तो गंदगियाँ निकलती जाएंगी, और इस बैग में यू विल गेट अ प्योर कोलाइडल सॉल्यूशन. बट दिस प्रोसेस इज़ वेरी स्लो. कौन घंटों तक बैठा रहेगा इसको करने के लिए? तो इसको थोड़ा एडवांस कर देते हैं, यहाँ पर हम इलेक्ट्रोलाइट लगा देते हैं. सो यू आर कीपिंग ओवर हियर द इलेक्ट्रोड्स, तो आप इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट करा दीजिए, और इलेक्ट्रिक फील्ड के वजह से ये प्रोसेस थोड़ी फास्टर हो जाएगी कंपैरिजन टू प्रीवियस कंडीशन.
और अब आपने देखो इलेक्ट्रिक फील्ड लगाएंगे तो पॉजिटिव नेगेटिव आराम से है, तो जाहिर सी बात है अंदर जो क्रिस्टलॉइड पार्टिकल्स है उसमें कुछ पॉजिटिव आयंस होंगे कुछ नेगेटिव आयंस होंगे, जो पॉजिटिव आयंस होंगे वो नेगेटिव फील्ड की तरफ अट्रैक्ट होंगे और जो नेगेटिव वाले होंगे पॉजिटिव, तो रिएक्शन थोड़ी फास्ट चलेगी। अब इस प्रोसेस को हमने एक नया नाम दे दिया क्योंकि हमने इलेक्ट्रोड्स या इलेक्ट्रिक फील्ड का इस्तेमाल करा है, तो इलेक्ट्रोडायलिसिस आप इसको नाम दे देते हैं, ठीक है, ओवर हियर इज इलेक्ट्रोडायलिसिस, ये क्विकर फास्टर, यही जो हम लोग नॉर्मली अपना जो किडनी की डायलिसिस होती है वो इसी मेथड के थ्रू कराई जाती है। इट्स ओके, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट। नाउ क्लास 12 विल फोकस ऑन द नेक्स्ट हेड ऑफ इट, अल्ट्रा फिल्ट्रेशन। यू नो दैट कोलाइडल पार्टिकल्स जो होते हैं दे आर पास थ्रू द ऑर्डनरी फिल्टर पेपर, ठीक है, एंड द कोलाइडल पार्टिकल्स आर ऑल्सो कंटेनिंग द इम्प्योरिटीज दैट इज ऑफ क्रिस्टलॉइड्स, दे आर ऑल्सो पासिस थ्रू द ऑर्डनरी फिल्टर पेपर, तो हाउ यू कैन इम्प्रूव रिमूव द इम्प्योरिटीज फ्रॉम द कोलाइडल सोल्यूशन, बोथ आर पासिंग फ्रॉम द नॉर्मल फिल्टर पेपर और ऑर्डनरी फिल्टर पेपर, है ना, जो हम लोग लैब में यूज़ करते हैं उसके थ्रू अगर आप कोलाइडल सोल्यूशन को भी फिल्टर करोगे वो भी पास हो जाएगा उसके पार्टिकल्स, और इम्प्योरिटीज हैं वो भी पास हो जाएंगी। तो बेसिकली क्या होता है, जो फिल्टर पेपर होता है उसको आप मॉडिफाइड करते हो, थोड़ा सा उसको बेटर बनाते हो, और उस ऑर्डनरी फिल्टर पेपर में आप जिलेटिन या फिर कोलोडियन से उसको उस पे लगवाते हो और उसको थोड़ा डिप करते हो उस फिल्टर पेपर को फॉर्मल्डिहाइड सॉल्यूशन में, जिसकी वजह से वो पेपर हार्ड हो जाता है, ठीक है। अब वो जो पेपर जो तुमने ऑर्डनरी फिल्टर पेपर को, तो जब उसमें तुमने जिलेटिन लगा दिया और उसको फॉर्मल्डिहाइड में डिप करा दिया, तो वो अब बेटर क्वालिटी का हो जाएगा और वो उसमें से सिर्फ अब क्या होगा, जो आपके क्रिस्टलॉइड्स होंगे वही पास होंगे, कोलाइडल पार्टिकल्स पास नहीं होंगे ना। उसके लिए दे हैव मेड एन अरेंजमेंट, ये एक अरेंजमेंट बनाया रखा है इन्होंने, और कंटेनर है उसमें ओपनिंग है इम्प्योर सॉल्ट के लिए या गैस अंडर प्रेशर के लिए, या आउटलेट लगा हुआ है जहाँ से आपका लिक्विड फिल्टर होके आएगा, यहाँ पे एक बीच में आप वही फिल्टर पेपर जो आपने बनाया रखा है उस फिल्टर पेपर, अब देखो फिल्टर पेपर अगर रखोगे ऊपर ज़्यादातर सॉल्यूशन पानी के होते हैं, अगर उसमें कोई वायर गॉज या वैसे नहीं लगाओगे जाली जैसा नहीं लगाओगे तो वो तो फट के नीचे गिर जाएगा, है ना, और वो टिकेगा भी नहीं, तो इसीलिए क्या होता है कि यहाँ पे एक वायर मेस और एक जाल जैसा लगा देते हैं और उसके ऊपर हम फिल्टर पेपर रखते हैं। तो बेसिकली क्या होता है कि जब व्हेन यू आर एडिंग द इम्प्योर सॉल्ट टू इट, तो कोलाइडल सॉल्यूशंस की जो बेसिकली जो इम्प्योर सॉल्ट होते हैं वो जो इम्प्योरिटीज़ होती हैं वो नीचे छन के आ जाती है, क्रिस्टलॉइड ही तो पास होंगे उससे, और जो कोलाइडल सॉल्यूशन है वो ऊपर ही रह जाता है आपका, ठीक है। तो दिस वे यू कैन ईजली रिमूव, और उसके बाद क्या है आप अपना रिमूव कर लीजिए। अ पॉइंट इज दैट कि ये जो प्रोसेस होती है, देखो यहाँ तुमने देखा है गैस अंडर प्रेशर मैंने लगाया है, क्यों लगाया है, अगर हम ये इस चीज़ को हटा दें और सिर्फ यही कंडीशन चलें तो घंटों लग जाएंगे इस प्रोसेस को कंप्लीट होने में, मतलब छनने में, वो बेसिकली क्रिस्टलॉइड पार्टिकल्स नीचे जो आएंगे इम्प्योरिटीज़ वाले वो आपके निकल जाएंगे, लेकिन ये बहुत टाइम टेकिंग हो, इसीलिए हम क्या होता है अंडर प्रेशर हाई प्रेशर इसमें अप्लाई कर देते हैं, तो ये प्रोसेस जो है जो अभी बहुत धीमे धीमे चल रही है वो थोड़ा फास्ट चलेगी, इसीलिए वी आर ऑलवेज ट्राइंग टू अप्लाई अ सक्शन पम्प ओवर या फ्रॉम वन साइड और प्रेशर इज़ बीन अप्लाइड टू इट। आर यू गेटिंग माई पॉइंट हाउ इट्स वर्क? नाउ वी फोकस ऑन अल्ट्रा सेंट्रीफिकेशन पार्ट। नाउ अल्ट्रा सेंट्रीफिकेशन जो है ये भी एक टेक्निक होती है कोलाइडल सॉल्यूशन की प्योरिफिकेशन के लिए, ज़्यादातर इसमें प्योरिफिकेशन ऑफ प्रोटीन सॉल्ट्स यू हैव डूइंग इट, एंड दिस इज़ बीन डिज़ाइन इन सच अ वे, आपने सेंट्रीफिकेशन का डायग्राम क्लास 9th में देखा था, ये हाई स्पीड पे मूव करता है तो फोर्स के थ्रू ये वर्क होती है मशीन, जैसे आपने गोल गोल घुमाते हैं तो उसमें जो पार्टिकल्स कोलाइडल के पार्टिकल्स होते हैं वो फोर्स के वजह से, भाई ग्रेविटी भी लग रही है और काफ़ी ज़्यादा फोर्स उसमें लग रहा है, तो पार्टिकल्स कोलाइडल के जो होते हैं वो सेटल डाउन रह जाते हैं क्योंकि उनका साइज़ बड़ा होता है तो वो नीचे बैठ जाते हैं, लेकिन जो क्रिस्टलॉइड्स के पार्टिकल्स होते हैं वो हल्के होते हैं, वो इतने नहीं ग्रेविटी या इतने प्रेशर से भी वो बैठते नहीं हैं, तो वो आप इजीली उनको सेपरेट लिक्विड फॉर्म में आ जाते हैं, सेपरेट कर लेते हैं, कोलाइडल पार्टिकल्स जो हैं वो नीचे रहते हैं, तो दिस वे ऑल्सो यू कैन रिमूव द इम्प्योरिटीज़, बट यू हैव टू मेक इट ए पॉइंट दैट ओवर हियर दिस इज़ बेस्ड ऑन द फोर्स, ठीक है, बहुत ज़्यादा फोर्स पे वो मशीन चलती है, हाई स्पीड मशीन होती है, और इंस्ट्रूमेंट जो हम यूज़ करते हैं इस प्रोसेस को चलाने के लिए वो अल्ट्रा सेंट्रीफ्यूगल इंस्ट्रूमेंट होता है, दैट इज़ बीइंग दिस इज़ आल्सो आस्क्ड इन द बोर्ड, सो प्लीज़ लर्न इट।